শুক্রবার থেকে রাজ্য বিধানসভার শীতকালীন অধিবেশন শুরু হয়েছে নতুন বছরের প্রথম অধিবেশন হওয়ায় প্রথা অনুসারে রাজ্যপাল ইন্দ্র সেনা ভাষণের মধ্য দিয়ে শুরু হয়েছে এই অধিবেশন এদিন বিধানসভায় রাজ্যপালকে স্বাগত জানান মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর মানিক সাহা অধ্যক্ষ বিশ্ববন্ধু সেন বিধানসভার মুখ্য সচেতক কল্যাণী রায় সহ মন্ত্রিসভার একাধিক সদস্য এদিন জাতীয় সঙ্গীতের পরে বিধানসভায় ভাষণ শুরু করেন রাজ্যপাল ইন্দ্র সেনা लिखित तो भाषण पाठ करें राज्यपाल और विकास की दिशा में त्रिपुरा गवर्नमेंट और त्रिपुरा मता के बीच एक ऐतिहासिक त्रिपक्षीय समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह समझौता त्रिपुरा संबंधित मुद्दों के समाधान का वादा किया गया है हमारे अद्रवाड़ के मुद्दों का सफलता समाधान भी देखा 5 सितंबर 2024 को केंद्र और त्रिपुरा सरकार ने नेशनल लिबरेशन फ्रंट ऑफ त्रिपुरा और ऑल त्रिपुरा टाइगर फोर्स के साथ एक समझौता यहाँ पर पर हस्ताक्षर किए जिसके जिससे इन समूहों को भंग कर दिया गया और शांति स्थापित हुई मैं समान समाज में लौके लोगों का स्वागत करता हूं और मुझे पूरा विश्वास है कि वे एक विकसित त्रिपुरा और भारत के निर्माण में योगदान देंगे कृषि जो सेंट्रल राज्य गेहरोनो उत्पादन के लिए योगदान है, है। है, रही मेरी सरकार की की उत्पादकता को को बढ़ाने देने देने के देने के के बढ़ावा लिए मुख्यमंत्री इंडिकेटेड मैनेजमेंट प्रोग्राम दौरान ये को कवर किया गया है नेशनल मिशन ऑयल বিধানসভার শীতকালীন অধিবেশনে একাধিক বিল পাশের জন্য উত্থাপন করা হতে পারে এর মধ্যে মন্ত্রী বিধায়কদের বেতন ভাতি বৃদ্ধি সংক্রান্ত বিল থাকছে তিনটি বেসরকারি প্রস্তাব উত্থাপন করা হবে এছাড়া থাকবে প্রশ্ন উত্তর পর্ব শুক্রবার ছাড়া আগামী সোম ও বুধবার চলবে বিধানসভার শীতকালীন অধিবেশন আগরতলা প্রতিনিধি রিপোর্ট লংকাই টিভি